क्या कर रहे हो यहाँ पे? सर ये पिछले कंपोनेंट जो रिमूव रिप्लेस कर रहे हैं, ये अपना सेक्शन को सबको हम रिमूव किए उठाएं, अच्छा, उसके बाद हम लगा रहे हैं। ओके, ठीक है। लगा लेते हो? जी सर। ठीक है, करो। खाली था सर, पूरा भर दिया सर कंपोनेंट लगा। ऑन हुआ इनसेट? क्या हो रहा है? किससे खोल रहे हो ये राहुल? SRT मोबाइल ओपनर। इसमें क्या देख रहे हो आप लोग? 32.768 पिस्टन है। कौन से मॉडल का है ये? सैमसंग SGH R 1020 का। ओके, देखना आता है तुमको? यस सर। क्या चेक करते हो उसमें? इसमें हम बैटरी कनेक्टर, क्या हो रहा है ये? सर सॉफ्टवेयर करा जा रहा है इसमें जियो का।
ये कैसे फ्लैश फाइल डाउनलोड हो रहा है। हो रहा है डाउनलोड। हाँ सर, इसका फ्लैश टूल डाउनलोड हो रहा है, फाइल डाउनलोड हो चुका है फ्लैश टूल। देखो आपके कंपोनेंट लग गए क्या? जी सर। कौन से लगाए हैं? सेक्शन को पूरा रिमूव कर दिए, रिप्लेस कर दिए एकदम। ठीक है, थैंक यू। इस टाइप से यहाँ पे आपका क्या है, मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स किया जा रहा है। अच्छा, ये ऑन हुआ कि नहीं? हाँ सर, ऑन होगा, बट इसका जो होता है ना ब्लीचिंग कर रहा है, तो उसी को हम फाइल और कर रहे हैं, इधर से ब्लीचिंग कर रहा है। अच्छा, ठीक है। चेंज कर रहे हैं हमारे